नमस्कार जी, पंजाब इंजीनियरिंग इंदौर में आपका स्वागत है। ये अपना पल्वराइजर मशीन है। इसमें यहाँ से माल जाएगा, अंदर जाके चेम्बर में माल ग्राइंड होएगा। तो ये ब्लूवर के द्वारा माल आपका खींच के पाइपलाइन से साइक्लोन होते हुए आपका माल बाहर निकल जाएगा। ये हैवी बेरिंग लगे हुए हैं, लॉन्ग ड्यूटी है, NTN कंपनी जापान के हैं।